दोस्तों यह है दुनिया की सबसे खतरनाक बर्ड ब्लैक काइट, जिसे फायर हॉक भी कहा जाता है। चलिए बताता हूँ सिर्फ 1 मिनट के अंदर। दोस्तों आप में से हर एक को ये मालूम होगा कि जंगल की आग सबसे ज्यादा खतरनाक होती है, जो कि कई कई महीने तक जलती रहती है और जिसे बुझाने के लिए भी शायद कई महीने लग जाते हैं। लेकिन दोस्तों जिसका रीजन आज तक किसी को भी समझ नहीं आया, जिसके चलते न जाने कितने ही इंसान और जानवर अपनी जान को गवा देते हैं इस आग के अंदर। इस जंगल में लगती हुई आग के लिए जिम्मेदार हमेशा इंसान को ही ठहराया जाता है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, इस जंगल में आग लगाने वाली बर्ड का नाम है ब्लैक काइट, या फिर इस बर्ड को ब्लैक हॉक भी कहा जाता है। ये बर्ड एक जलती हुई स्टिक या लकड़ी कहीं से भी ढूंढ लाती है और जंगल के उस ड्राई हिस्से पर जाकर गिराती है जहां पर सबसे ज्यादा सूखी लकड़ियां व पत्ते होते हैं, और जिसकी वजह से जंगल में आग लग जाती है और जिसे बुझाने में न जाने कितने ही महीनों और हफ्तों का वक्त लग जाता है।